देखते हैं आज इस डब्बे में से क्या निकलता है। जो निकलेगा उसकी आज निकल ली। क्रीम को हाथ में रखे हुए पता नहीं चल रहा है ये क्या है। फिर से गलत कर दिया। और तो देखा जा रहा है अभी तो अपने सही करने वाला तो ठीक है पता है ओरिजिनल। ये तो पहले ही पकड़ लिया था उसके बाद से इसने ऐसा सही हाथ में रखने पर कैसे नहीं पता चलेगा इसमें क्या है। तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना।